मॉर्निंग दोस्तों, देखिए यहाँ पे एक तो BHT शक्ति का इंजन फुल फिटिंग हो रहा है। और ये हमारा भाई है पिंटू भाई, जो अभी इसका क्रैंक फिटिंग कर रहे हैं। देखो कैसे हो रहा है ये। पहले देखो इसकी इंजन के अंदर एक तो सीम लग रहा है उसको बैलेंस करने के लिए, और अभी क्रैंक फिटिंग हो रहा है। और ये क्रैंक का लॉक है, जो क्रैंक बाहर नहीं आएगा इसलिए लगा रहे हैं। देखिए इसको कैसे लगाते हैं। अभी इसको फिटिंग कर रहे हैं कैसे।